अभी आप देखिए हम लोग लास्ट एंड में आते हैं अंदर, काफ़ी यहाँ पर खूबसूरत नज़ारा है हमारा। ये बहुत अच्छा व्यू है, मेरा दोस्त है इधर पानी मिलता है, हो सकता है आवाज़ क्लियर ना आए। अभी ये बाहर आ रहे हैं आ जाओ आ जाओ। अब दोनों दोनों दोनों